नहीं बच्चों, हम लोग देखो बगीचे में घूमने आए हैं। चलो घूमते हैं। ये देखो, ये तो बॉक्स है। चलो और चलते हैं। अरे ये क्या है बच्चों? ये देखो, ये तो नाव है। ये देखो, चलो बॉक्स को ले लेते हैं, इसमें रख देंगे। वही नाव जो पानी में चलता है। चलो बॉक्स को रख देते हैं। बॉक्स में ले चलते हैं इसको। चलते हैं आगे घूमने। ये देखो, एक और कुछ मिला बच्चों। ये देखो, ये तो ब्लैक कार है और टोयोटा का है। वाओ, चलो इसे भी ले लेते हैं, खेलने के लिए होगा। चलो इसे इसमें रख देते हैं बच्चों। और चलते हैं आगे घूमने। इसे सीधा करके देखते हैं बच्चों। ये देखो, ये क्या, ये तो वाइन है इसमें। चलो इसे भी ले लेते हैं। इसे भी बॉक्स में रख देते हैं, खेलने के लिए होगा। शेर है इसमें। वाओ, देखो देखो, हमारे पास खिलौने हो गए। आओ चलते हैं खोलने। एक और मिला बच्चों। ये देखो, ट्रेन है। चलो इसे भी रख देते हैं। ट्रेन है, इसे भी रख देते हैं बॉक्स में। बॉक्स को ले लेते हैं। चलो और ले लेते हैं। कोई देख ले तो ले लेगा। चलो और चलते हैं। ये क्या, एक और पलटा है। देखो देखते हैं, सीधा करके देखते हैं इसे बच्चों। ये देखो, एक ऑरेंज कलर का कार है। ओह, हमें कुछ पता नहीं लग रहा था, पलटा था। सीधा कहीं तो पता लगा बच्चों। चलो इसे भी रख देते हैं बॉक्स में, खेलने की मजा आ जाएगा। देखो और चलते हैं खोजने। ये क्या, एक और लाइन है। इसे पलटो, इसे सीधा करते हैं। ये देखो, ये देखो, एक और लाइन है। और खोजते हैं। ये देखो, ऑरेंज कलर का कुछ तो लग रहा है, देखते हैं। ये देखो, ये क्या है? ये देखो, ऑरेंज कलर का जेसीबी है बच्चों। देखो, इसे तो गाढ़ा खोद लेंगे। ये चलो इसे रख देते हैं। इसको भी ले चलेंगे, करने के लिए होगा। और चलते हैं इधर से खेलते हैं। चलो ये देखो क्या कर रहा है। ये देखो, ये तो लंबी कार है बच्चों, रेड कलर की है। कार है। लग देते हैं। ये देखो, एक और व्हाइट कार मिला बच्चों। चलो इसे भी ले लेते हैं, खेलने के लिए भी होगा। ऑरेंज कार है, व्हाइट कार हो गया रंग का। चलो उसे ले लेते हैं। और जो देखिए, और जैसे भी मिला बच्चों।